दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन्फिनिक्स स्मार्ट फाइल मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका बैक ढक्कन खोल दे। बैक ढक्कन खोलने से पहले इसका सिम ट्रे निकाल दे और इसके बाद इसके नीचे जहाँ पर चार्जर लगती है इसके ऊपर एक छोटा सा कवर लगा होता है, इसके ऊपर पेच लगे होते हैं। तो उन पेच को खोल दे और उन पेचों को एक साइड पर एहतियात से रख ले। इसी कवर में आपका लाउड स्पीकर होता है। ये बाज़ार से इसी कवर के साथ मिलता है लाउड स्पीकर। अगर अलहदा मिले तो इसके लाउड स्पीकर को उससे निकाल कर दूसरा लाउड स्पीकर लगा दे और इस पर दोबारा वही कवर रख दे जिसमें लाउड स्पीकर हो और उस पर वही पेच लगाने, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर वो पेच बड़े हुए तो ये आपके नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो आप वही पेच लगाए और इसमें अक्सर दो किस्म के पेच होते हैं, एक सफ़ेद होते हैं और एक काले होते हैं। तो जो बड़े हो वो नीचे लगाए और छोटे जो हो वो ऊपर लगाए। पेच लगाने के बाद एहतियात करें। जब पेच लगाए तो इस पर बैक ढक्कन रख दे और उसको थोड़ा ज़ोर देकर इसको फिट कर दे। ज़्यादा ज़ोर नहीं देना क्योंकि इससे आपका स्क्रीन टूट जाएगा।